जिन बच्चों को आए दिन कोल्ड रहता है, गला खराब रहता है, या कान में कोई दिक्कत रहती है ना, बचपन से सांस लेने में कोई दिक्कत परेशानी रहती है, ऐसे बच्चों के कुंडली में जो गुरु होता है, जो बृहस्पति बड़ा खराब होता है, ठीक है, या यूं कह लीजिए कि कुंडली में राहु गुरु का मेल, जिसको गुरु चंडाल दोष भी कहते हैं, ऐसे बच्चों के लिए क्या करना चाहिए? केसर का तिलक नाभि जुबान माथे पे लगाए, और समय अनुसार थर्सडे गुरुवार को मंदिर के जो पुजारी होते हैं उनके पीले वस्तुओं का दान कीजिए। चने की दाल, हल्दी की गांठें पीले कपड़े में बांध के थर्सडे दान करना शुरू कीजिए। आपके बच्चे को जो दिक्कत परेशानी है दूर हो जाएगी। अगर आपको नहीं पता चला आपके बच्चे से ये परेशानी आ रही है आपको, तो आप हमसे नीचे नंबर दिया गया कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। आप ये वीडियो उन लोगों को शेयर कीजिए, टैग जरूर कीजिए जिनके बच्चों को ये सारी दिक्कतें आ रही है।